एक बार की बात है, एक कबूतर रोज एक पेड़ पर बैठा करता था। उसी पेड़ के नीचे एक भूखी बिल्ली रहती थी। एक दिन कबूतर ने देखा कि बिल्ली कमजोर हो गई है, तो वह उसके लिए रोज कुछ दाने गिराने लगा। धीरे धीरे बिल्ली ने कबूतर को नुकसान पहुंचाना छोड़ दिया। दोनों में अजीब सी दोस्ती हो गई। अब कबूतर ऊपर से बातें करता और बिल्ली नीचे से मुस्कुरा। अब कबूतर और बिल्ली के बीच गहरी दोस्ती हो गई है और दोनों साथ में रहने लगे हैं और एक दूसरे की मदद करने लगे हैं।